और सर यार तुम भी चल के दिखाना, तुम्हारा एक पैर सूख रहा था। और हाँ ठीक है। और सुनो, आप कहाँ से हैं? सागंज। तो जैसे सागंज से आए, एक बार आपको पैरालाइज हो चुका है। पैरालाइज यहाँ से यहाँ तक हुआ है, फिर ये बाद में पूरा धड़ जाने लगा आपका ये पूरा हिस्सा। तो जैसे हमने क्या दिन ट्रीटमेंट दिया आपको? 3 दिन में क्या चलने में या बॉडी में हल्का पानी या जैसा भी लगा वो तो आप बताएं। नहीं, हर चीज में फर्क पड़ा। हर चीज में फर्क पड़ा है। तो आपको पूरी उम्मीद जाग गई कि मैं पैरालाइज आगे को नहीं हुआ? नहीं, हकीकत में नहीं होंगे। अब जिंदगी में आप पैरालाइज नहीं होंगे दोबारा, क्योंकि आपकी एक आंख भी चली गई और आपके दोनों पैर भी जाने को। जरा चल के दिखाना तो ठीक। हाँ। और सर यार तुम भी चल के दिखाना, तुम्हारा एक पैर सूख रहा था। और बढ़िया। और हाँ आप भी चल के दिखाएं। हाँ ठीक है। और सुनो, जबकि तुम बता रहे हो कि मेरे पैर सुन्न हो जाते हैं पूरे। हाँ, सुनने में काफी डिफरेंस आ रहा है। ठीक है, आप खुश रहें और ऐसे ही रहें जब तक आपको जरूरत है। मतलब महीने, 2 महीने, 6 महीने मैं आपको ट्रीटमेंट दूंगा। ठीक है, जब भी आपको ऐसा समझे मुझे ट्रीटमेंट की जरूरत है मैं दूंगा, परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है सर, आप कहाँ से हैं? अच्छा, महाराष्ट्र से। अच्छा, महाराष्ट्र से। ये बता, वो लेके आए थे तुम्हें या तुम उन्हें लेके आए? नहीं, दोनों आदमी साथ में मिल गए। साथ में। अच्छा, यहाँ के मिले हो क्या अलीगढ़ में? अच्छा, ये लोग अलग अलग आए। 2 लोग महाराष्ट्र से, दिखाना उन्हें। ये भी महाराष्ट्र है, ये महाराष्ट्र से। तो ये आए अलग अलग है, यहाँ के ये मिल गए। अच्छा, मैं समझा साथ साथ आए। अच्छा, आपको हमने ट्रीटमेंट दिया है तो आप तो एक ही जगह के हो गई। क्या हमारे ट्रीटमेंट में जैसे भी हो तुम अपनी प्रॉब्लम बताएं और जो बेनिफिट हुआ वो फायदा हुआ वो बताएं, नहीं हुआ वो हमको 3 दिन आके हो गया सर। जी 3 दिन में हमको काफी मतलब आराम मिला है। जी। आपको प्रॉब्लम क्या क्या थी? मेरे को L4 L5 में प्रॉब्लम था, सर्वाइकल का भी प्रॉब्लम था। कब से था? मेरे को तो 10-12 साल हो गए। 10-12 साल से हुआ। आपको चलने में या कोई कमर में या कहीं इसमें कोई पेन आ रहा है? नहीं, अभी तो मौके पे नहीं है। तो थोड़ा चल के कूद के बताएं। और ये भी बताएं कि हम क्या क्या कह देते हैं जो तुमसे डॉक्टर्स ने जो मना कर दी थी बैठने की उठने की, वो भी बताया। अच्छा, 12 साल के अंदर किसी ने ऑपरेशन तो नहीं बोला था? अच्छा, इनका ऑपरेशन ही बोल दिया था। कि आपका भी ऑपरेशन बोला था? ऑपरेशन बोला था। देखिए, इनका भी ऑपरेशन बोला था। क्या इनका तो नहीं बोला होगा क्योंकि ये पैरालाइज नीचे बैठना नहीं है। 3 सालों में नीचे बैठा नहीं। बैठ उठ के देखा, आपको कूद के बैठ उठ के देखा। ये और एक पैर सूखने लगा तुम्हारा। ठीक है, सारे काम करना। हमारी तरफ से कोई मना दी है? अब तो कोई ऑपरेशन तो नहीं है? कैंसिल। आप खुश हैं? खुश हैं तो और लोग आ सकते हैं। हाँ, काफी जिसको आना है वो अच्छा ट्रीटमेंट है यहाँ।